हेलो गाइस, स्वागत है नए वीडियो में। कुछ करने वाले ये चीज़ बोलो। आज हम लोग यहाँ पर जो साइकिल में बहुत ही बढ़िया वाला साउंड आप लोग सुना होगा। साउंड और साइकिल की स्टार्टिंग में वीडियो की स्टार्टिंग में आप देखा बोलो, बहुत ही बड़ा बहुत ही मस्त वाला साउंड आ रहा था साइकिल का। लेकिन वो नहीं बिठाने वाला हम लोग। आज साइकिल के साइकिल जब चलेगी उससे साउंड आएगा, वो लगेगा। आप लास्ट तक बने रहना। और दो साइकिल बिठाने वाले आवाज़, और साइकिल वाले चलती है कुछ भी आवाज़ नहीं आता, लेकिन अभी साइकिल में आवाज़ बिठाने वाले हैं। और आप भी सीखना, आप भी बना सकते हो। ओके, वीडियो लाइक करना, तब सब्सक्राइब कर दो। शुरुआत भाई हमारे पास बॉटल। भाई ये जब साइकिल यहाँ पे लगा भाई, जब यहाँ पे भाई कौशिक भाई यहाँ पे काट रहा है, और बॉटल ऐसे काट लेना आपको पहले। कौशिक भाई ये काट लिया, इसमें से दो बनेगा। अब इसमें से दो करेगा। एक ही ज्यादा तो फट बटा है दो हो जाएगा। काट ले यार, काट ले। आप तार ले सकते हो, रस्सी ले कुछ भी ले सकते हो। सिर्फ बांधने की जो एकदम वो मजबूत टाइट ऐसा ले लेना। ओके, फिर आप बांध सकते हो। अभी देखो यहाँ पे होल्ड कर रहे हैं कौशिक भाई से, तो भागना है खरीद। ये भाई बच गए। ऐसे गोल हॉल पड़ने का ऐसे तुम्हारे को यहाँ पे होल्ड कर लिया, ऐसा गोल होल्ड कर लिया। अभी दूसरा होल यहाँ पे करेगा। रख, दोनों के होल्ड करने पड़ेंगे। देखो भाई यहाँ पर दो ऐसे काट लिए हैं, और अभी करने वाले यहाँ पर साइकिल में अटैच, और फिर बहुत ही मस्त वाला साउंड आएगा। आप देखना भाई। हाँ भाई दिखा, सेट कर भाई, सेट कर। कौशिक यहाँ पे सेट कर रहा है इसको। देखो ऐसे यहाँ पे एंगल पे यहाँ पे बांध लेना आपको। यहाँ पे से पाइप हो गया ऐसे। जो गाइस इसका यह वाला अभी नहीं, पीछे पची भाई। देखो अभी कौशिक भाई इसका भी सेट कर रहा है। फिर दोनों साइकिल साथ में फिरेंगे। यहाँ पर दोनों साइकिल का जो साउंड है वो बहुत ही मस्त वाला बन चुका है। आवाज़ बहुत ही मस्त वाला बिठा दिया है। अभी दो साइकिल दो बंदे लोग ट्राई करने वाले कैसा आवाज़ आता है। अभी देखना, बहुत ही मजा वीडियो लाइक करना, तो सब्सक्राइब भाई। तो ट्राई करो। कौन करता है भाई? मैं पहले। तो बाद में करना। ओके, बाद में करना, हम बाद में बात करेंगे। तो भाई अभी कौशिक भाई अकेला जाएगा। ओके, जाओ भाई, कुछ नहीं होगा भाई। उसकी आवाज़ देखो यार। लिया भाई, उसकी चैन निकल चुकी है। देखो इसकी चैन निकल चुकी है भाई। यहाँ पर ऐसा देखो,
देखो मैं आगे थोड़ा आगे, थोड़ा सा आगे देखो भाई, है ना, देखो भाई ऐसे होता है ना, ऐसे यहाँ पर साइकिल का आवाज कंप्लीट कर दूंगा और अपनी साइकिल साथ में जाने वाले हैं। और वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब, और आप एक बार हमारे साइकिल का साउंड देखना, तो भाई वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब, और मतलब बहुत ही मस्त वाला हो चुका है। और तो वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब, और अभी जो साइकिल साउंड बहुत ही मस्त वाला बैठ चुका है। और कुछ बोलना आता तो बोल, लेकिन सुनिया राता मायला बाबू भाई असं डायरेक्ट बाबू तेरा तो गेम बजाना मैं बदला और आप एक बार जाओ, आठ जाओ भाई, बहुत साउंड देखो, चलो भाई जल्दी तो हो जाए। चलो आने होता है ये बोले पप्पा जैसे नहीं ले ये खेली नहीं है। बस बचाओ लापड़ा चला गया। एक मिनट, ठीक है, तो भाई वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब, और अभी एक बार वापस आ रहे देख लो भाई। यहाँ पे रोक दे, यहाँ पे रोक दे, वहाँ पे आओ, हाँ ब्लैक यहाँ पे रोक दे, यहाँ पे रोक, बस रोक बस रुक भाई। इसका आवाज़ नहीं आ रहा, क्या भाई क्या हुआ, आवाज़ नहीं आ रहा, आवाज़ तो नहीं आ रहा भाई, इसका आवाज़ नहीं आ रहा। ओके, तो सेट करेंगे। वीडियो से लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के जय, और कमेंट भी करना। बाय बाय।